हेलो गाइस, होम इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, आज की वीडियो में एक साउंड टेस्ट लेकर के आया हूँ मैं। अभी दो मोबाइल, क्योंकि माइक मेरा काम नहीं कर रहा है ठीक से, इसीलिए मुझे बाद में ऑडियो और वीडियो को सिंक करना पड़ेगा, तो मेहनत बहुत लगेगी। कोई बात नहीं। तो गाइस, कुछ दिन पहले ये वाला कैबिनेट मैंने बनाया था घर पे ही। तो अगर आपको भी इस टाइप का कैबिनेट बनाना है घर पे, कैसे बना सकते हो, तो वो वीडियो जाके आपको वो वीडियो देख सकते हो जाके। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और गाइस, मैंने और एक चैनल खोल रखा है। अभी पता है कि एक ही चैनल नहीं चल रहा है, मैंने दूसरा खोल लिया है, कोई दिक्कत नहीं। तो गाइस, आज की वीडियो में एम्पलीफायर, स्पीकर प्लस ट्विटर सबका जो है आपको परफॉर्मेंस पता चलेगा कि ये स्पीकर कितने तगड़े हैं। तो गाइस, ये दोनों स्पीकर जो है डिवाइन ऑडियो का है। एक 100 वाट का है और एक 150 वाट का है। तो अभी यहाँ पे कुछ लोग कमेंट करेंगे कि भाई ये स्पीकर का रेंज क्या है, कितने बड़े रूम को ये कवर कर सकता है। तो मैं उन लोगों को कहना चाहूँगा कि अगर आपके पास 100 फुट बाई 100 फुट का कोई रूम है या कमरा है, तो ये उसको भी बड़े आसानी से कवर कर सकता है। इनका लाउडनेस इतना है। और आज जो ये एम्पलीफायर को मॉडिफाई किया है, तो इसका भी पूरा आपको परफॉर्मेंस मालूम चलेगा कि मॉडिफिकेशन करने के बाद इसका पावर कैसा अपग्रेड हुआ है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अभी हेडफोन लगा लीजिए जल्दी से। और ये जो है, मैं अभी रूम से बाहर हूँ, आउटडोर में इसका परफॉर्मेंस टेस्ट लेंगे। तो कैमरामैन थोड़ा सा दिखा दीजिए। तो चलिए, आप लोग हेडफोन लगा लीजिए, मैं जो है स्टार्ट करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, चलिए साउंड टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। मैंने कनेक्शन कर लिया है। और गाइस, यहाँ पे ये जो माइक है मेरा, इसमें से अजीब ये ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो अगर नॉइस आती है वीडियो में तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। तो गाइस, अभी स्टार्ट करते हैं। आप लोग हेडफोन लगा लिए हो तो मैं जो है आपके जो 10 या 15 हज़ार में टावर स्पीकर आते हैं, अभी वो किसी भी कंपनी का हो सकता है। मैं किसी कंपनी का नाम नहीं लूँगा। तो ये जो सेटअप है गाइस, उन 15 या 16 हज़ार वाले टावर स्पीकर को टक्कर दे सकती है। इतना जो है ये क्षमता रखती है अपने अंदर।
तो वो जो है उनको भी टक्कर दे सकती है। और ये गाइस डिवाइन ऑडियो ये 100 वाट का है और वो 150 वाट का है। तो वो जो 150 वाट का है गाइस, अगर आपको लेना है, आपको पंच के लिए कोई स्पीकर चाहिए तगड़ा पंच के लिए, तो आप उसको ले सकते हो। बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो अगर आप वहाँ से ख़रीदते हो तो आपको जो है डिस्काउंट के साथ वो मिल जाएगा। तो गाइस यही था आज का साउंड टेस्ट वीडियो। अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मैं मिलता हूँ ऐसे ही किसी और न्यू प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।